जी दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं सैमसंग डूस जो B110E के बारे में। जो फ़ोन डेड है इसको चेक करेंगे, ये सॉफ्टवेयर से ऑन होता है कि नहीं होता है। और Z3 का जो क्रैक वर्जन है उससे हम चेक करेंगे इस फ़ोन को। देखिए सेट ऑन नहीं हो रहा है, बैटरी लगी हुई है इसमें, नई बैटरी लगी है, सेट शॉर्टिंग भी नहीं है, इसलिए हम चेक कर रहे हैं सेट को ऑन होता ही नहीं होता है। देख लीजिए B110E फ़ोन है ये सैमसंग का। इसके बारे में आज हम बताने वाले हैं Z3 क्रैक वर्जन से। Z3 जो क्रैक वर्जन है 2.4.3, इससे हम करेंगे इसको। आप भी लोड कर लीजिएगा, इससे इसका सॉल्यूशन हो जाएगा। सॉफ्टवेयर भी कर देंगे इस फ़ोन को। B110E का फाइल आप डाउनलोड कर लीजिए। हम डाउनलोड करके रखे हुए हैं, डेस्कटॉप पे देख सकते हैं। दोस्तों, अगर ये वीडियो पसंद आएगा तो कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। देखिए फाइल खुल गया और हम इसमें डालेंगे B110E। देखिए नीचे मॉडल दिखा रहा है, इसको सेलेक्ट किए हम, इसको फ्लैश करना है। ये यहाँ पे फाइल है, फाइल को हम खोलेंगे। फाइल खुल गया और इसको हमको सेलेक्ट करना है। पहले इसको खोलेंगे हम, जहाँ रखे हैं तो डेस्कटॉप पे हम रखे हैं तो डेस्कटॉप पे ही दिखाएंगे। ये डेस्कटॉप पे B110 है, सेलेक्ट करना चालू कर दिए हैं। Z3 का क्रैक वर्जन है 2.4.3। आप यहाँ पे एक बार देखिए, फ्लैश को करिए उसको, और ये जो ओके वाला बटन है बीच वाला, इसको दाब के रखिए और इसको फ्लैश दाब दीजिए और इसको USB लगा दीजिए, कनेक्ट हो जाएगा फ़ोन। देखिए फ़ोन ये कनेक्ट हो गया, अभी ये फ़ोन कनेक्ट हो गया है। अब इसको सॉफ्टवेयर ये कर रहा है। मैं इस फ़ोन को यहाँ रख देता हूँ, जब सॉफ्टवेयर तब दिखाऊँगा मैं आपको ये फ़ोन चालू होता है कि नहीं होता है। फिलहाल से तो डेड था। इससे एक फॉल्ट भी आता है, जैसे Z3 बॉक्स से अगर सॉफ्टवेयर हो जाता है तो ब्लॉक लिखता है। उसके अगर इस तरह होता है तो इसके बारे में भी आपको बताएंगे। नहीं होगा तो आप हमसे कमेंट में पूछ सकते हैं, तो अगले वीडियो में आपको हम इसके बारे में बताएंगे। सॉफ्टवेयर हो रहा है। जी दोस्तों, हमारे चैनल को ज़रूर आप सब्सक्राइब करिएगा एक बार, ताकि लेटेस्ट वीडियो आपको मिलता रहे। देखिए फ़ोन ये डन हो गया, अनलॉक सॉफ्टवेयर हो गया है इस फ़ोन को। अब इसको हम निकालेंगे और अब इसको बैटरी लगाएंगे हम, इस फ़ोन को ऑन करेंगे। देखिए ऑन होता है कि नहीं होता है। ये फ़ोन ऑन हो गया B110E। यहाँ देखिए ब्लॉक का आता है कि नहीं आता, अगर आता है तो सोल्यूशन हम दिखाएंगे कैसे होता है ये। चलिए फ़ोन ये ऑन हो गया, ब्लॉकेट नहीं दिखाएगा, पूरी तरह से सेट ये ऑन हो गया है। ये क्रैक वर्जन से ही, Z3 बॉक्स की क्रैक वर्जन से ही हुआ है। देख लीजिए फ़ोन ये ऑन हो गया, जो डेढ़ था। ठीक काट दीजिए।